हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का अमित इलेक्ट्रॉनिक में स्वागत है। और चलिए आज के इस हम नए वीडियो लेकर आप लोग के लिए आने वाले हैं। तो आप लोग ज़रूर बताइए नए वीडियो आप लोग को किस प्रकार का चाहिए। तो आप लोग वीडियो में कमेंट करना ना भूलिए, और चैनल को अच्छा लगे वीडियो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब लाइक करें। और आप लोग काफ़ी अच्छा हमको मोटिवेशन दे रहे हैं कि काफ़ी दिनों से मेरा व्यूज जीरो से शुरुआत हो रहा है और ज़ीरो से काफ़ी आप लोग मुकाम तक पहुंचा रहे हैं। और इसी तरह का आप लोग मुकाम तक पहुंचाइए, और हम और भी अच्छे वीडियो लेकर आ सके आप लोग के सामने, और ज़रूर मज़े वाली वीडियो भी लेकर आएंगे दोस्तों। आप लोग बस सपोर्ट कीजिए, और यही हम चाहते हैं। और हमारे वीडियो जितने भी वीडियो देखते हैं तो उन सभी को लोगों को हम तहे दिल से धन्यवाद करना चाहते हैं दोस्तों। और चलिए हम फिर एक नेक्स्ट ब्लॉग के साथ और वीडियो के साथ मिलते हैं।